चाहे जितना मर्जी तगड़ा मशहूर आदमी हो, हमें किसी से कोई दिक्कत नहीं है, चाहे किसी भी लेवल का आदमी हो, जैसा मर्जी हो, किसी को मार दें। किसी को मार दें। वो अपने ही दम पर आया इस लाइन में सिक्का चला रखा से। सारे गाँव में छोड़ दे रहे जुल्मी ये काम तने यहाँ तक मचा रखा से। जेल में बैठे तेरे यार माफिया ने पूरा सर्कल